दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो में बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारे लोग जैसे फेसबुक में रील्स वगैरह देखते हैं तो इस तरह साउंड नहीं आता है, और काफ़ी सारे लोगों को इस तरह दिस रील हैज़ नो साउंड इस तरह प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है? तो दोस्तों, उसके लिए मैं इस वीडियो में 5 ट्रिक्स बताऊंगा, जैसे कि आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है? आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना है। और दोस्तों, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, चलिए बिना कुछ देर से आगे चलते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको आपका जो मोबाइल फ़ोन है उसको स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है। उसके बाद आपका मोबाइल में जो वॉल्यूम बटन है, वॉल्यूम बटन में प्रेस करके इस तरह थोड़ा वॉल्यूम को हाई कर लेना है, यानी कि वॉल्यूम को थोड़ा बढ़ा देना है। इस तरह आपको वॉल्यूम को थोड़ा हाई कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फेसबुक एप्लीकेशन का ऊपर में इस तरह आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मोर फीचर्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐप इन्फो में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज यूजेस यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करके यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा नीचे में क्लियर कैच, यहाँ पे आपको क्लियर कैच कर देना है। यहाँ पे आपको क्लियर डाटा मत करना, क्योंकि क्लियर डाटा में क्लिक कर देगा तो आपका जो फेसबुक का जो डाटा है आपका पूरा डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों, उसके बाद आपको इस तरह कुछ बैग आ जाना है। बैग आके गूगल प्ले स्टोर से फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट दे देना है। अगर आपका फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट मांग रहा है तो आपको गूगल प्ले स्टोर में जाके इस तरह फेसबुक एप्लीकेशन को यहाँ से आपको अपडेट दे देना है। तो दोस्तों, मुझे यहाँ पे अभी तक अपडेट नहीं मिला है, तो आपको यहाँ पे अपडेट आया होगा तो आप यहाँ से अपडेट कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरह कुछ बैग आ जाना है। बैग आके आप फेसबुक में जाके चेक कर लेना है। तो दोस्तों, ये देखिए मेरा जो प्रॉब्लम था सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपका जो प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो गया होगा। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व नहीं हुआ तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। दोस्तों, अगर आपका प्रॉब्लम अभी तक सॉल्व नहीं हुआ तो फिर से फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करके यहाँ पे आपको 3 लाइन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके आपको इस तरह नीचे आना है। नीचे आके यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट का नीचे रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको क्लिक करके आप कुछ लिख देना है, कुछ रिपोर्ट लिख के आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट कर देगा, फेसबुक का तरफ से आपका जो प्रॉब्लम है 26 घंटे के अंदर सॉल्व कर दे देगा। तो दोस्तों, उसके बाद फिर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो दोस्तों, मान लो आपने जो रील्स देखा था उसी रील्स में किसी का म्यूजिक राइट्स है, यानी कि म्यूजिक का अधिकार है। इसीलिए जो कंपनी का म्यूजिक यूज किया था उसी कंपनी ने उसी रील्स पर क्लेम दे दिया होगा। उसके वजह से उसका जो वॉल्यूम है म्यूट हो गया, उसका जो साउंड है मूड हो गया। तो दोस्तों, आपको इसको कुछ नहीं करना है, उसको छोड़ देना है ऐसे ही। अगर आपका खुद का रील्स होगा तो आप उसी रील्स को एडिट भी कर सकते हैं। आपका खुद का जो साउंड वगैरह है आप देख के एडिट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इस तरह एडिट करके आपका जो प्रॉब्लम है सॉल्व कर लेना है। दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपका थोड़ा सा भी हेल्प हुआ तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना है। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आपका सामने और नया नया इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल सके। तो दोस्तों, चलिए नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद जय भारत।